हे गाइस, वेलकम बैक टू मिस नंदिनी चैनल। और आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको किसी से मिलवाना चाहती हूँ और वो है मेरी क्यूट सी प्यारी सी बहन जानू। इसका नाम है जानवी और आज मैं और जानवी आप चैलेंज करने वाले हैं। तो चैलेंज के लिए रेडी? ओके। तो इस चैलेंज में क्या होगा, हमारे पास जो आप देख सकते हो यमी यमी मेरी मम्मी ने बनाया है पास्ता और हमने वो भुक्कड़ की तरह खाना है। और जो सबसे पहले खाएगा वो होगा विनर और जो लेट खाएगा वो होगा लूजर और लूजर को मिलेगी एक पनिशमेंट। और आप जानना चाहते हैं वो कौन सी पनिशमेंट होगी? आपको तो नए वीडियो पे भी पता देगा खुद ही, आपको एंड में पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अभी ईटिंग चैलेंज। और वैसे तो सुनिए, मैं ही ना जीतने वाली हूँ, तेरी तरह भी हूँ मैं जीतूंगी। मैं तेरा अंगूठा तुझसे जीतूंगी। जो मजा बेवकूफ लड़की, मैं तेरे पे थप्पड़ मारूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 3 अभी नहीं 2 1 स्टार्ट। ओह नो, अभी चम्मच क्यों दे दिया? गिर गया उसका। नीचे मत गिरा। ये तो आ ही नहीं रहा। बहुत ही गरम है, लगता है मैं ड्रैगन बनने वाली हूँ। मम्मी ने इतनी सारी मिर्ची क्यों डाल दी? पहली बार इतना स्पाइसी खा रही हूँ मैं भी। हम लोगों के लिए बुक करके सब खा रहे हैं। कितना गरम है। गरम को गदम कहती है, गदम। सच्ची में बताओ, इतना टेस्टी लगा। मैं कटोरी में खाने वाली थी, आंखें बंद करके खा ली थी। इतना मिर्ची। तो आप रिजल्ट्स देख सकते हैं, खाली कटोरा वर्सेस भरा कटोरा। और अब पनिशमेंट आपको बताऊंगी मैं। और जो पनिशमेंट है वो है, जो जीता होगा और जो हारा होगा तो हारने वाले को जीतने वाले की सारी बात माननी पड़ेगी। और तब तक फंस चुकी है लड़की। So guys, जो पनिशमेंट होने वाली है वो, जैसे कि मैं राजा हूँ और ये पता नहीं क्या है, अनारकली। तो इसको मेरे सामने एक डांस प्रस्तुत करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
बहुत ही अच्छा था। और आपको मेरी बहन अनारकली यानी जानवी का डांस अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।